नमस्कार, संगीताअग्रवाल.com पर आपका स्वागत है। आइए आज हम ब्रेड रोल बनाएंगे। इसे बनाने के लिए यहाँ हमने 3 उबले हुए आलू लिए हैं। अब हम इनको मैश करेंगे। ब्रेड रोल बनाने के लिए जब आप आलू लें तो आलू ठंडे होने चाहिए, गरम बिल्कुल ना हो। हमने आलूओं को मैश कर लिया है। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हींग, 2 बारीक कटी हरी मिर्च, 2 चम्मच बारीक कटी प्याज को आप बिल्कुल बारीक काट लें, आधी चम्मच घिसा हुआ अदरक, आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें 1 चम्मच किशमिशों को हमने 2 पीस में काट रखा है। ये डालनी ऑप्शनल है। सबसे लास्ट में हम इसमें करी पत्ता डालेंगे। अगर आपके पास करी पत्ता है तो आप करी पत्ता डाल सकते हैं, नहीं तो धनिया भी डाल सकते हैं। अब हम इन सबको मिक्स करेंगे। हमारा आलू का पेस्ट तैयार है। अब हम एक ब्रेड लेंगे जिसके हमने चारों तरफ से किनारे काट दिए हैं। अब हम इसे हल्का सा पानी में भिगोएंगे और उसके बाद दोनों हथेलियों के बीच में इसे रख करके इस तरीके से इसका पानी निचोड़ देंगे। अब हम थोड़ा सा पेस्ट हाथ में लेकर के उसको इस तरीके से गोल कर लेंगे और ब्रेड के ऊपर रख करके इसके चारों किनारों को इस तरीके से दबा देंगे और इस तरीके से गोल करते हुए रोल बना लेंगे। आप चाहें तो इसे गोल आकार में बना सकते हैं या इसे अंडाकार आकार में भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पर एक पैन में रिफाइंड ऑयल को गर्म कर लिया है। अब हम इसको चेक करेंगे जरा सा ब्रेड का पीस डाल करके। आप देख सकते हैं कि इसमें बुलबुले उठने लगे हैं। अब हम इसमें ब्रेड रोल डालेंगे। यहाँ पर हमने गैस को हाई कर रखा है। ब्रेड रोल को 1-2 मिनट ऐसे ही सिकने दें। अब हम इन्हें पलटेंगे। आप देख सकते हैं हमारे ब्रेड रोल हल्के हल्के गुलाबी होने लगी हैं। हमें इन्हें इस तरीके से घुमा घुमा करके चारों तरफ से अच्छे से सेकना है। अगर आपका तेल बहुत ज्यादा गर्म हो जाए तो आप गैस को मीडियम कर दें। हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन कलर होने तक तलना है। आप देख सकते हैं कि हमारे ब्रेड रोल एकदम गोल्डन कलर के हो चुके हैं। अब हम गैस को हल्का कर देंगे और ब्रेड रोल को एक प्लेट में निकाल लेंगे। लीजिए, हमारे 10 मिनट में ब्रेड रोल तैयार हैं। ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।